बोला गोवा जाने का प्लान था, मैंने मना करके दिल तोड़ा। अब उसका क्या जो 2 दिन गर्लफ्रेंड बात नहीं करने वाली। यारा तेरी मेरी यारी सबसे प्यारी। इतनी गहरी दोस्ती है इन दोनों की। ये लौंडे डिज्नीलैंड में जीते हैं, मतलब एक अगर अपने आप को गोली मारेगा तो दूसरा भी मारेगा। इसे दोस्ती नहीं चूतियापा कहते हैं। अगर इन दोनों को मुंह आता है ना तो इनमें से सिर्फ एक ही जाता है कि भाई तेरी तरफ से मैं हो आऊंगा, और फिर गाना बजता है तेरी मेरी यारी सबसे प्यारी।